हमने एक टॉपिक प्रकाश लेके आए हैं, तो देखते हैं प्रकाश क्या होता है। प्रकाश एक वह साधन है, प्रकाश एक वह साधन है जो दृष्टि संवेदना उत्पन्न करता है। क्या करता है? दृष्टि संवेदना उत्पन्न करता है, यानी किसी भी वस्तु को देखने में सहायता करता है। तो देखते हैं इस प्रकाश की कुछ विशेषता हैं। अगर प्रकाश की विशेषताएं देखते हैं तो हमें पता है कि पहली विशेषता देखते हैं कि प्रकाश जो होता है वो हमेशा सीधी रेखा में गमन करता है, यानी प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में गमन करता है, सीधी रेखा में गमन करता है, जिससे छाया प्राप्त होती है। क्या प्राप्त होती है? छाया प्राप्त होती है। एक विशेषता ये हो गई कि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में गमन करता है, जिसके कारण छाया प्राप्त होती है। सेकंड अगर विशेषता देखते हैं तो प्रकाश का निर्वात में जो सर्वाधिक वेग होता है, प्रकाश का निर्वात में सर्वाधिक वेग 29 करोड़, चलो यहां पे देख लेते हैं C बराबर 29,97,92,458 मीटर प्रति सेकंड। 29,97,92,458 मीटर प्रति सेकंड, या फिर अपन इसको लिख देते हैं 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं, अगर 2 के बाद में यहाँ पे पॉइंट लगा दिया जाए तो 2.9, तो पॉइंट के बाद देखते हैं यहाँ पर कितने अंक हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, तो 10 की पावर इसको 8 लिख सकते हैं। 2.9 को लगभग हम 3 के बराबर लिख सकते हैं, इसलिए ये आ जाता है 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। ये जो मान होता है ये प्रकाश का निर्वात में सर्वाधिक मान होता है। अगला मान देखते हैं कि जो प्रकाश होता है ये वास्तव में, प्रकाश वास्तव में 7 रंगों से मिलकर बना होता है, यानी प्रकाश जो वास्तव में होता है वो श्वेत होता है। श्वेत होता है, कैसा होता है? श्वेत होता है, यानी सफेद रंग का होता है, परंतु यह 7 रंगों से मिलकर बना होता है। 7 रंगों से मिलकर बना होता है। अगर 7 रंग देखते हैं तो VI VG YO R, सबसे पहला जो रंग होता है ये होता है बैंगनी रंग, दूसरा रंग है जामुनी रंग, तीसरा है नीला रंग, और अगला है हरा रंग, इसके बाद है पीला रंग, और ये हो गया नारंगी रंग, और सबसे लास्ट में आता है लाल रंग। तो हम देखते हैं कि जो लाल रंग होता है इसकी तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होती है। कैसी होती है? तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक। लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होती है, जबकि बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है। कैसी होती है? सबसे कम होती है। और जो देखते हैं जो पीला रंग होता है, इस पीले रंग को बोला जाता है माध्य रंग, ये कहलाता है माध्य रंग। ये जो माध्य रंग होता है इसका एग्जांपल देखते हैं कि जो पीला रंग होता है, स्कूल भवनों का रंग अधिकांशतः पीला लिया जाता है, स्कूल वाहनों का रंग पीला होता है, स्कूल बसों का रंग पीला होता है, प्रचालित वाहनों का रंग पीला होता है, रोड लाइटों का रंग पीला होता है। इसका कारण यही है कि जो पीला रंग होता है उसकी जो संवेदनशीलता होती है, पीले रंग की संवेदनशीलता अधिक होती है। पीले रंग की जो संवेदनशीलता होती है वो अधिक होती है, जिसके कारण इसको अपन माध्य रंग कहते हैं। यानी पीला रंग
आंखों के लिए अधिक संवेदनशील होता है, इसीलिए इसको माध्य रंग कहा जाता है। ये क्वेश्चन इसमें पूछा जा सकता है कि माध्य रंग किसे कहते हैं, तो पीले रंग को माध्य रंग कहते हैं। ऐसे इसमें बहुत सारे टॉपिक हैं